ये साला रेलवे स्टेशन पे मोबाइल और पैसा सबसे ज्यादा चोरी होता है। बात तो सही है। एक काम करता हूँ, जेब में रख लेता हूँ। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी नंबर not bad. 100 अब आराम से सो जाता हूँ। पीलीभीत पैसेंजर समझ रहे हो आप? निर्धारित हाँ। खत्म, टाटा, गया। अरे खतरनाक लोग हैं।